नेहा जी, आपके लिए हम ब्यूटीफुल सा शायरी लेकर आए हैं। छुपा लूँ तुझको अपनी बाहों में इस तरह, छुपा लूँ तुझको अपनी बाहों में इस तरह कि हवा भी गुजरने की इजाज़त मांगे, हवा भी गुजरने की इजाज़त मांगे। मदहोश हो जाऊं तेरे प्यार में इस तरह कि होश भी आने की इजाज़त मांगे, कि होश भी आने की इजाज़त मांगे। डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नेहा जी।